है बाइक सर्विस के लिए और देखते हैं कौन आने वाला है जॉब कार्ड के लिए। ब्रेक पैड चेंज हो रहे हैं, पिछले बार भी ब्रेक पैड चेंज किए हुए थे। दोस्तों इसके ब्रेक पैड बहुत पिछली लास्ट सर्विस में इसके ब्रेक पैड चेंज कराए थे और अब के भी बिल्कुल लो हो गई। पता नहीं लो क्वालिटी के डालने है क्या या हमारे ही चलाने में कोई मिस्टेक चल रही है। यहाँ पर नॉइस का बहुत इशू है, पंखों की हवा बहुत आ रही है, तो बड़ी दिक्कत हो रही है वीडियो बनाने में। चल कर रहे हैं फिलहाल टैबलेट सेटिंग, काफ़ी नॉइस कर रहे थे इसके टैबलेट पर, देखते हैं क्या इम्प्रूवमेंट आती है। सर्विस हो चुकी है ऑलमोस्ट कंप्लीट। थर्ड सर्विस थी तो इंजन ऑयल चेंज हुआ, फिल्टर चेंज हुआ, बस यही बेसिक सी चीज़ें रही। ब्रेक पैड डला लिए थे, पिछला ब्रेक पैड हमारा घिस चुका था और बाकी तो ऐसा कुछ बाइक का इशू नहीं था, बस थोड़ा सा भी शोकर की प्रॉब्लम है। देखते हैं ये अपडेट हो जाए तो दोस्तों इस वक्त मौजूद हैं रॉयल एनफील्ड सर्विस सेंटर पर और हमारी आज हंटर की थर्ड सर्विस थी जो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। और मैं दिखाता हूँ आपको हमारी सर्विस का कितना कॉस्ट आया। तो ये रहा बिल सर्विस का और ये टोटल अमाउंट जो बैठा वो बैठा हमारा 2266 रुपये। ये थर्ड सर्विस है हंटर 350 की। और सबसे अच्छी बात ये कि थर्ड सर्विस में इसमें गियर इंडिकेटर जो था, GPS असिस्टेंट जो था, ये गियर वाला, ये हमारा इंस्टॉल हो गया है। ये जब फ़िलहाल हमने गाड़ी परचेज़ की थी उस टाइम ये नहीं था, तो अब ये कंपनी वालों ने फ्री ऑफ कॉस्ट अपडेट करके दिया है, कोई भी इसका चार्ज नहीं लिया है। बाकी चलते हैं वो मिलते हैं आपसे वीडियो में। सब्सक्राइब करना ना भूलें, हंटरमैन 707। थैंक यू।